हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। आज हम आपको सर्दी खांसी और पेट में गैस बनने का 100% असरदार उपाय बताने जा रहे हैं। यहाँ मैंने एक गिलास पानी में 1 चम्मच अजवाइन, 1 चम्मच जीरा, 1 चम्मच अदरक और 1 ही चम्मच गुड़ ली है। गुड़ आप अपने टेस्ट के अनुसार भी ले सकते हैं। मैंने इसमें मेरे स्वाद के अनुसार 1 चम्मच लिया है। और फिर आप इसको तब तक उबालें जब तक कि ये आधा गिलास नहीं हो जाए। इसको उबालने के बाद में हम इसको एक गिलास में छान लेंगे और छान कर आप इसको गर्मा गर्म ही सर्व करें। ये आपकी जितनी भी बीमारी है, चाहे वो सर्दी हो, खांसी हो या पेट में गैस बने, उसको दूर कर सकता है। अगर आपको वीडियो